हमारे प्यारे भाइयों और बहनों, आज आप सभी के बीच एक बार फिर से आ गए हैं। हाई बेस का बेताज बादशाह डीजे अरुण मेरठ वाले। कृपया जो भी दिल से कमजोर है वो हमारे डीजे से दूर हो जाए, क्योंकि जब हम अपना रीमिक्स बजाते हैं भूत प्रेत हमारी डीजे की बेस से धर धर कांपते हैं।